रायपुर में रविवार को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और मुंबई इंडियंस के बीच मुकाबला होगा। शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में होने वाले आईपीएल मैच को लेकर क्रिकेट प्रेमियों में काफी उत्साह है। वहीं इस मैच पर बारिश का खतरा मंडरा रहा है। रायपुर में बारिश, गरज चमक और तेज हवाएं चलने की आशंका है। हालांकि मौसम विभाग का कहना है कि शाम के वक्त बादल बने रहेंगे, लेकिन बारिश पिछली शाम की तरह नहीं होगी। हल्की धूप भरी हवा चलने की संभावना है, यानी बारिश ने खलल भी डाला तो मैच रद्द होने वाली स्थिति नहीं बनेगी।